જ્યાં તેને સર્જિકલ આઈસીયુ વોર્ડમાં દાખલ કરી વધુ સારવાર આપવામાં આવી રહી હતી જોકે તેનું સારવાર દરમિયાન મોત નીપજ્યું હતું મૃતક બાળકના પિતાએ જણાવ્યું હતું કે બસ ચાલકે બ્રેક જ ન મારી અને મારા દીકરાને અડફેડે લઈ લીધો હતો નવી સિવિલ હોસ્પિટલ પાસેથી મળતી માહિતી મુજબ મૂળ મધ્યપ્રદેશના વતની દીપક સોલંકી હાલ લાઇટ અણુવ્રંત દ્વાર બ્રિજ નીચે ત્રણ સંતાન સહિતના પરિવાર સાથે રહે છે તે મિસ્ત્રી કામ કરીને પરિવારનું ગુજરાન ચલાવે છે देना संतान पे के रुद्र गत रोज मित्रों साथे ब्रिज नी नीचे रम रहयो तो आज समय ये रोड क्रॉस करता है त्यांथी पसारत थे बीआरटीएस बस चालक ने रुद्र ने टक्कर मारी थी दीपक सिसोदिया बच्चे का क्या नाम है और कितने साल का है रुद्र नाम है उसका और छह साल का है कल तो कितने बजे उसके साथ घटना बना और कहां पे बना कल अनवर द्वार ब्रिज पे कैसे हुआ ये डेर्ड इसके अंदर क्या कर रहा था, तो था क्रॉस अचानक से बस वाले ने ब्रेक नहीं मारा और मेरे रुका वहां से उतर के भग गया बस छोड़ के, के बाद हाँ। हाँ। क्या किया लोगों ने पुलिस में जान किया हॉस्पिटल लेके क्या हॉस्पिटल लेके आए सर एक सौ आठ को फोन करा हुआ फिर बाद में हॉस्पिटल में आए सर एडमिट किया डॉक्टरों ने देखा बोले कि थोड़ा सीरियस है ये उन्होंने नली डालना पड़ेगी करके बोला मेरे को साइन करवाया मेरे से तो मैंने साइन कर दी सर फिर तो अभी क्या हुआ ऐसा कब हुआ ये सर सुबह पाँच बज के न कुछ भी पैंतीस मिनट हो गया उस वक्त घट... अचानक से दिल की धड़कने बंद हो गई हार्ट बीट कितने बच्चे आपके तीन बच्चे हैं मेरे एक लड़की और दो लड़के थे ये कौन सा नंबर ये बच्चा आपका कौन सा नंबर था ये मेरा दूसरा नंबर का था